तुम्हारे साथ हैं, सचिन जी तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, सचिन जी तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, सचिन जी तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, सचिन जी तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। कांग्रेस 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 हूँ गुजरात भारत सरकार ना रोड राज्य मंत्री माननीय श्री तुषारभाई चौधरी ने पण स्टेज पर स्थान लेवा विनंती करीश। नैसद भाई पण पप्पन भाई हसमुख भाई देसाई रिजवान भाई उस्मानी एनएसयूएना प्रेसिडेंट मनीष भाई देसाई रुसिन रायका उपप्रमुख यूथ कांग्रेस प्लीज कम ऑन द स्टेज। પ્લીઝ મીડિયાના મિત્રને મારી ખાસ વિનંતી છે, નમ્ર પ્રાર્થના છે, ફોટોશૂટ થઈ ગયું હોય તો અમારો સવારનો કાર્યક્રમ શરૂ થવાનો છે, આપ શ્રી થેન્ક યુ વેરી મચ મીડિયાના તમામ ભાઈનો ખૂબ ખૂબ આભાર છે જી। હાજી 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 એક ફોટોગ્રાફ લઈને પછી જી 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 કંઈ વાંધો નહીં। હું સ્વાગત પ્રવચન કરવા માટે સુરત શહેરના પ્રમુખ શ્રી હસમુખભાઈને વિનંતી કરીશ સ્વાગત પ્રવચન કરે। પ્લીઝ હસમુખભાઈ। રાજસ્થાનના પ્રદેશ કોંગ્રેસ કમિટીના અધ્યક્ષ અને યુવાન નેતાવા સચિન પાયલોટજી, ભારત સરકારના પૂર્વ મંત્રી માનની ડોક્ટર તુષારભાઈ ચૌધરી, ગુજરાત પ્રદેશ કોંગ્રેસ સમિતિના ઉપપ્રમુખ મહેન્દ્રસિંહ સુરતિયા, ગુજરાત પ્રદેશ કોંગ્રેસ સમિતિના મહામંત્રીશ્રીઓ, પ્રવક્તાશ્રીઓ, સુરત મહાનગરપાલિકાના કોંગ્રેસ પક્ષના નેતા પ્રફુલભાઈ તોગડિયા, આજે આપ સૌ અહીંયા યુવા સંવાદ કાર્યક્રમની અંદર આપણા યુવા નેતાને વાર્તાલાપ કરવા સાથે, એમની સાથે સંવાદ કરવા માટે પધારેલા એનએસયુઆઈ યુથ કોંગ્રેસ તમામ વિદ્યાર્થી મિત્રો, આપ સૌનું સુરત શહેર કોંગ્રેસ વતી હાર્દિક સ્વાગત કરીએ છીએ। આજે આપણી વચ્ચે જ્યારે આ દેશની અંદર યુવા નેતૃત્વ હોય, યુવા નેતૃત્વ આપણી સામે બેઠું હોય એવા સંજોગે આ સમયે જ્યારે સંવાદની વાત ચાલતી હોય ત્યારે આપ સૌએ શાંતિથી એક પછી એક સંવાદના કાર્યક્રમની અંદર સાંભળવા માટે અને વ્યવસ્થિત રીતે આ કાર્યક્રમની અંદર જે કોઈ સવાલો ઉપસ્થિત થાય એમના જવાબોની આપ લે કરવા માટેનો સંવાદ કાર્યક્રમ છે। આપ સૌની વચ્ચે વધારે સમય નહીં લેતા ડોક્ટર તુષારભાઈ બોલશે, ત્યાર પછી સચિન પાયલોટજી આપની વચ્ચે માર્ગદર્શન આપ્યા પછી આપણે સંવાદનો કાર્યક્રમ ટૂંક સમયમાં ચાલુ કરશું। આપ સૌ મોટી સંખ્યામાં આવ્યા એ બદલ સુરત શહેર કોંગ્રેસ વતી આપ સૌનો ખૂબ ખૂબ આભાર। પ્રથમ
બંને મેડમ સ્ટાર સ્વાગત કરો. मातरम् सुजलां सुफलां मलयज शीतलां सस्यश्यामलां मातरम् वन्दे मातरम् शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितयामिनी पुल्लकुसुमित द्रुमदल शोभिनी सुहासिनी सुमधुर भाषिनी सुखदां वरदां मातरं वंदे मातरं वंदे मातरं. હેલો, હું વિનંતી કરીશ રોહિતભાઈ ગજેરા અને જયેશભાઈ લીલિયાવાળા કે આપણે બહુમાનિત કરવાના છે આપણા શ્રી યુવા નેતા પાયલોટજીને. તો જયેશભાઈ લીલિયાવાળા અને રોહિત ગજેરાને વિનંતી કરીશ કે તેમનું સન્માન કરે અને આપણો કાર્યક્રમ પછી આગળ વધારીએ. આપણે શ્રી સચિન પાયલોટજીનું બહુમાન કરવા માટે રોહિતભાઈ ગજેરા અને જયેશભાઈ લીલિયાવાળા વિનંતી કરીશ. ખૂબ જ સરસ કાર્યક્રમને આગળ વધારતા હું આપણા દક્ષિણ ગુજરાતના તેમજ ગુજરાતના અને માજી કેન્દ્રીય મંત્રી શ્રી તુષારભાઈ ચૌધરીને વિનંતી કરીશ આપ અહીંયા સંબોધન કરવા માટે પધારો. શ્રી તુષારભાઈ ચૌધરી. આજના યુવા સંવાદ કાર્યક્રમમાં ઉપસ્થિત ભારત સરકારના મારા સાથી મંત્રી, મારા સાથી સાંસદ આદરણીય સચિન પાયલોટજી, શહેર કોંગ્રેસ સમિતિના પ્રમુખ ભાઈ શ્રી હસમુખભાઈ, મહાનગરપાલિકાના નેતા ભાઈ શ્રી પ્રફુલભાઈ, પ્રદેશ સમિતિના ઉપપ્રમુખ ભાઈ શ્રી મહેન્દ્રસિંહભાઈ, ભાઈ શ્રી રિઝવાનભાઈ, ભાઈ શ્રી નૈષદભાઈ, અત્રે ઉપસ્થિત મંચસ્થ સૌ આગેવાનો, ઉપસ્થિત યુથ કોંગ્રેસ NSUAના સૌ સાથીઓ, ઉપસ્થિત ભાઈઓ બહેનો, યુવા દોસ્તો, આપણા રાષ્ટ્રીય ઉપાધ્યક્ષ રાહુલ ગાંધી જ્યારે દક્ષિણ ગુજરાતની મુલાકાતે હતા ત્યારે એમણે પણ ઘણી બધી જગ્યાએ સંવાદનો કાર્યક્રમ કરેલો. એમાં આશા વર્કર જોડે પણ સંવાદ એમણે કર્યો હતો, આદિવાસી વિદ્યાર્થીઓ જોડે સંવાદ કરેલો, માછીમારો સાથે સંવાદનો કાર્યક્રમ હતો, મહિલા કોંગ્રેસ સાથે પણ સંવાદનો કાર્યક્રમ કરેલો. એટલે આપણા જે નેતા છે એ નેતા એવું માને છે કે કોંગ્રેસ પક્ષ અને કોંગ્રેસ પક્ષના આગેવાનો પોતાના મનની વાત કરવા માગતા નથી પણ તમારા બધાના મનની વાત સાંભળવામાં એમને વધારે રસ છે અને તમારા મનની વાત સાંભળીને એના માટે આપણે શું કરી શકીએ કે પક્ષમાં તમારા મનની વાત સાંભળીને પક્ષ કઈ દિશામાં આગળ લઈ જઈ શકીએ એના માટે આ સંવાદનો કાર્યક્રમ રાખવામાં આવ્યો છે. અને સંવાદના કાર્યક્રમનો હેતુ એ જ છે કે યુવાઓ માટે કે 2014ની ચૂંટણી તમને બધાને યાદ હશે, લોકસભાની આપણે લગભગ 26 બેઠકો હારી ગયા હતા. એ વખતે ખાસ યુવા વર્ગ જે હતો એને સોશિયલ મીડિયા દ્વારા એનું ચિત્તભ્રમ કરી નાખવામાં આવ્યું હતું અને એવું ઠસાવી દેવામાં આવ્યું હતું કે કોંગ્રેસ પક્ષ તો આવો છે, કોંગ્રેસ પક્ષ તો તેવો છે. આજે મારે તમને પૂછવું છે કે 2G અને 3G સ્કેમની એ લોકો વાત કરતા હતા, 2,15,000 કરોડના સ્કેમની વાત કરતા હતા. આજે એ લોકોની સરકારને 4 વર્ષ થયા તો કોંગ્રેસનો એક પણ માયનો લાલ હજી સુધી જેલમાં કેમ મોકલી શક્યા નથી. કોલગેટની એ લોકો વાત કરતા હતા, કોલગેટની વાત કરતા હતા તો કોલગેટમાં બી એ લોકોની સરકાર છે, CBI છે, બધું જ છે, તો હજી સુધી એ લોકોએ કોઈ કોંગ્રેસના માણસને કેમ કાર્યવાહી કરી નથી. કારણ કે ખરેખર એ કોઈ ભ્રષ્ટાચાર જ નહોતો, કેગના રિપોર્ટને એ લોકોએ ભ્રષ્ટાચારમાં ખપાવી દીધો હતો. એટલે આવું ખોટું અત્યારે પણ એ લોકો તમે જુઓ છો કે એ લોકો ભાજપનો 18 વર્ષનો યુવાનો એ આપણને સવાલ કરે છે કોંગ્રેસવાળાને કે કોંગ્રેસે 60 વર્ષમાં શું કર્યું, કરે છે ને. આપણે એને કહેવું પડે કે ભાઈ તારા દાદા જે સ્કૂલમાં ભણેલા ગામડામાં એ બી કોંગ્રેસ પક્ષે બનાવેલી,
જે હાઈસ્કૂલમાં ભણેલા એ બી કોંગ્રેસ પક્ષે બનાવેલી અને જે કોલેજમાં ભણેલા એ બી કોંગ્રેસ પક્ષે બનાવેલી અને તું જે આ સવાલ અમને પૂછી રહ્યો છે એ તને સવાલ પૂછવા લાયક બી કોઈએ બનાવ્યો એ તો કોંગ્રેસ પક્ષે છે. આ વાત આપણે બી ખોંખારીને કહેવી પડશે. પણ આજે સોશિયલ મીડિયા એ જ ભાજપને આજે ભારે પડી ગયું છે. આજે એ લોકો હવે કહે છે કે સોશિયલ મીડિયા પર ધ્યાન નહીં આપવું એવું અમિત શાહે પણ કહેવું પડે છે. એટલે અમે યુવાઓને સાથે સંવાદ કરીને આપણું કોંગ્રેસનું સાચી વાત જે આ લોકોને ભરમાવવામાં આવ્યા છે એની જગ્યાએ સાચી વાત લોકો સુધી પહોંચે એ કરવાના ઉદ્દેશ સાથે આ કાર્યક્રમનું આયોજન કર્યું છે. એટલે સંવાદના કાર્યક્રમમાં ભાષણ હોય નહીં એટલે હું તમારી સાથે લાંબી વાત નહીં કરું. પણ આ કાર્યક્રમ થકી આપણો કોંગ્રેસનો સંદેશો નવસર્જન ગુજરાતનો સંદેશો વધુ ને વધુ યુવાનો સુધી પહોંચે એ માટે આપ સૌ સાથ આપજો એટલી વિનંતી. આભાર. પ્રથમ તો હું ખૂબ આભાર માનું છું તેમજ અમારા તમામ સાથી મિત્રો તરફથી આભાર માનું છું કે ગુજરાત પ્રદેશ કોંગ્રેસના મંત્રી તેમજ સાઉથ ગુજરાત કેમ્પેઇન કમિટીના કોઓર્ડિનેટર મેઘનાબેન માટે જોરથી એકદમ જોરદાર તાળી. એટલા માટે સંપૂર્ણ કાર્યક્રમ એમને આયોજન કરેલો છે અને સંપૂર્ણ જવાબદારી એમને લીધી છે તે બદલ મેઘનાબેનનો ખૂબ ખૂબ આભાર માનીએ છીએ. હવે વધારે સમય નહીં લેતા આપણા લોકલાડીલા રાહુલજી જેમને સમગ્ર ગુજરાતમાં જ્યાં જ્યાં ગયા છે ત્યાં આગળ આવકાર અને એનાથી પણ આવકાર, તેવી જ રીતે ગઈકાલે અમદાવાદમાં, રાજકોટમાં, આજે સુરતમાં સંપૂર્ણપણે આવકાર મેળવીને આપણી વચ્ચે અહીંયા સીધો સંવાદ કરવા માટે આવ્યા છે. પણ એના પહેલા હું માનનીય શ્રી સચિન પાયલોટજી કો મેં વિનંતી કરૂંગા, પહેલે સંબોધન કરેંગે, બાદ મેં હમ આપકે સાથ યુવા સંવાદ જો હૈ નામ લિખે હુએ ઉનકે સાથ ડાયરેક્ટલી બાત કરેંગે. માનનીય શ્રી સચિનજી. બહુત બહુત ધન્યવાદ. પૂર્વ મંત્રીઓ મેરે સાથ સંસદ મેં મેરે સાથી રહે તુષારભાઈ, મંચ પે કોંગ્રેસ પાર્ટી કે પદાધિકારીગણ, હમારી કોઓર્ડિનેટર મેઘનાજી, સાથીઓ, પહેલે મેં આપ સબકા ધન્યવાદ દેના ચાહતા હું કે આપ સબ આજ એકત્રિત હુએ, આજ દોપહેર કો જો સંવાદ કા કાર્યક્રમ હમને રખા હૈ. ગુજરાત વિધાનસભા કે ચુનાવ બહુત જલ્દ આને વાલે હૈ. કલ મેં રાજકોટ મેં થા, આજ આપકે બીચ મેં ઉપસ્થિત હુઆ હું ઓર મુજે એસા લગ રહા હૈ કે ધીરે ધીરે જો સત્તા પક્ષ હૈ ગુજરાત મેં ઓર કેન્દ્ર મેં વો બહોત ઘબરાયા હુઆ હૈ. કલ શામ કો મેં સભા સંબોધિત કર રહા થા રાજકોટ મેં ઓર હમને કહા બીજેપી કે દોસ્તો સે, મેને કહા હમ લોગ ચુનાવ હર બાર લડતે હૈ ઓર ગુજરાત મેં હર બાર કોંગ્રેસ પાર્ટી કા લગભગ 40% વોટ પડતા હૈ. હમ મુખ્ય વિપક્ષી દલ ભી હૈ. અગર હમ લોગ આપસે કુછ સવાલ પૂછતે હૈ તો લોકશાહી મેં, પ્રજાતંત્ર મેં, લોકતંત્ર મેં હમારા અધિકાર ભી હૈ, હમારી જિમ્મેદારી ભી હૈ. અભી ગુજરાત મેં 20 સાલ સે લગાતાર બીજેપી કા રાજ રહા, આપ લોગ ચુનાવ જીતે, યે જનતા કા આદેશ હૈ કૌન સત્તા મેં રહેગા કૌન પક્ષ મેં રહેગા. લેકિન સરકાર બનાને કે બાદ આપને જો વાદે કિયે, જો આપને આશ્વાસન લોગો કો દિયા, જિન બાતો કો બોલ કે આપ સત્તા મેં આયે, અગર હમ ઉસકા સવાલ પૂછતે હૈ, અગર હમ આપકે ગુજરાત મોડલ કો ચેલેન્જ કર કર કુછ સવાલ પૂછતે હૈ તો આપ સારે વિરોધીઓ કો દેશદ્રોહી કહેના ચાહતે હો. ભાજપા વિરોધી કા મતલબ રાષ્ટ્ર વિરોધી, રાષ્ટ્રવાદ કી પરિભાષા બીજેપી કે લોગ બતાએંગે, કૌન ક્યા ખાયેગા, ક્યા પહેનેગા, કિસકી પૂજા કરેગા. અભી હમ લોગ મંદિર ગયે થે તો મુજે પૂછા એક સાથી ને હમારે, અરે સચિનજી આપ મંદિર ક્યું ગયે થે? અરે ભાઈ ક્યું નહીં જાઉં, મેં કહાં જાઉં કહાં નહીં જાઉં ઇસકા જવાબ મેરે કો કિસી કો થોડા દેના પડતા હૈ. લેકિન ભારતીય જનતા પાર્ટી ને દેખા હૈ કે પિછલે 5 સાલ જો સરકાર રહી ઉસમે જો નાકામિયાં થી ઉસ પર પર્દા ડાલને કા સબસે આસાન તરીકા હૈ જો મુખ્યમંત્રીજી ને કહા 2 દિન પહેલે કે ગુજરાત કા ચુનાવ રાષ્ટ્રવાદ પર લડા જાયેગા, નેશનલિઝમ પર લડા જાયેગા. તો મેને પૂછા મુખ્યમંત્રીજી સે કલ પ્રેસ કોન્ફરન્સ મેં, મેને કહા હમ કિસ દેશ પે કિસ દેશ કામ પર આક્રમણ હો રહા હૈ યા હમારી કિસ મુલ્ક સે લડાઈ હો રહી હૈ મુજે બતા દીજીએ. યે ચુનાવ લડા જાના ચાહીએ ઉન મુદ્દો કે આધાર પર જિન મુદ્દો પર આપને કહા થા કે આપ નિવેશ લાયેંગે, રોજગાર લાયેંગે, મધ્યમ વર્ગ હો, કિસાન વર્ગ હો, દલિત હો, પિછડા વર્ગ હો, શહેર કા હો, ગાંવ કા હો, નૌજવાન હો. આપને ખુદ કહા થા કે કિસાન કો 1.5 ગુણા ઉસકી લાગત કા હમ દિલાયેંગે. આપને કહા થા કે 15 લાખ એક એક નાગરિક કે ખાતે મેં જમા કરાયેંગે. ઓર 8 નવેમ્બર 2016 કો
आपने इस देश में नोटबंदी लेकर आए और कहा कि आतंकवाद है, अलगाववाद है, नक्सलवाद है, सबको खत्म करना है, जाली नोट को खत्म करना है, इसलिए हम नोटबंदी करा रहे हैं। 99% जो पैसा था वापस बैंकों में आ गया। भारत सरकार ने कहा था कि 5 लाख करोड़ काला धन बाहर निकल कर आएगा। अभी उनसे सवाल पूछते हैं तो बोलते हैं पूरे देश में हम लोगों ने डिजिटल इकोनॉमी लेकर आए हैं, ई पेमेंट्स हो रहा है, ई वॉलेट हो रहा है, पेटीएम ये है वो है, ये सारी बातें अभी याद आई है। लेकिन जब नोटबंदी किया था तब बोला था कि काला धन, भ्रष्टाचार, आतंकवाद, अलगाववाद, पिछले 12 महीने में आतंकी गतिविधियों में 35% इजाफा आया है, हमारी सरहदें को ज्यादा सुरक्षित नहीं है, कश्मीर घाटी में क्या हो रहा है, नक्सलवाद के कारण किन राज्यों में क्या क्या समस्या हमारे सामने है। तो ये सवाल पूछने का अधिकार तो है, लेकिन भाजपा मानती है कि सवाल पूछने का मतलब नहीं है। आप सवाल पूछोगे तो आप राष्ट्र विरोधी हो। इसलिए हम आपसे कहना चाहते हैं कि ये नौजवानों के अभी तुषार भाई जिक्र कर रहे थे, झूठे वादे कर लोगों को आश्वासन देना, नौकरी का प्रलोभन देना, जुमले देकर वोट लेने के बाद जब समय आ गया है कि प्रदेश की जनता आपसे सवाल पूछकर जवाब चाहती है, तो आप इश्यू को डाइवर्ट करने के लिए कभी किसी का सीडी, कभी किसी का जाति, कभी किसी का धर्म, इन बातों पर लोगों का ध्यान डाइवर्ट करते हैं। राहुल गांधी जी कई बार दौरे करने गुजरात में आए हैं, उनकी सभाओं में जो लोग आ रहे हैं, जो भीड़ आ रही है, जो नौजवान तबका उनसे जुड़ रहा है, कांग्रेस पार्टी के पक्ष में आ रहा है, उसको देखकर भाजपा की पार्टी चाहे प्रदेश की हो चाहे राष्ट्र की हो, सब भयभीत है। और मैं आप लोगों से निवेदन करूंगा, जो हमारे युवक कांग्रेस के, यूथ कांग्रेस के, एनएसयूआई के तमाम साथीगण हैं, ये चुनाव आप सबको मिलकर लड़ना है। अभी मुझे पत्रकार भाई पूछ रहे थे कि कौन कहां से चुनाव लड़ेगा, किसको टिकट कहां से मिलेगा। मैंने कहा नामांकन पत्र पे तो एक ही व्यक्ति का नाम आएगा, लेकिन चुनाव पूरी पार्टी लड़ेगी, पूरी पार्टी मजबूती से लड़ेगी। तो मैं समझता हूं कि सूरत जिले में और खासकर सूरत शहर के अंदर भी, जहां पिछली बार हमको सफलता नहीं मिली थी, मैं समझता हूं अगर नौजवान तबका, मध्यम वर्ग, मेहनत करने वाले लोग अगर कांग्रेस को आशीर्वाद देंगे तो बहुत चौंकाने वाले परिणाम गुजरात में हमें देखने को मिलेंगे। 18 दिसंबर को मतगणना होगी और यह बात तय है, अगर गुजरात में कांग्रेस पार्टी का बहुमत आएगा तो आने वाले समय में लगातार बाकी सभी राज्यों में हमें जनता का आशीर्वाद मिलेगा। मैं राजस्थान से आया हूं, जयपुर से, और जयपुर में जो हालात हैं मैं आप लोगों को आज वादा कर जा रहा हूं, आज मैं आपके बीच में प्रचार करने के लिए आया हूं, हो सकता है 12 महीने बाद आप में से कुछ साथी राजस्थान में आएंगे हमारा प्रचार करने के लिए, लेकिन राजस्थान में सरकार कांग्रेस की बनने जा रही है, उसे कोई रोकने वाला नहीं है। लेकिन मैं चाहता हूं इससे पहले हमें कामयाबी मिले राजस्थान में, उसका श्री गणेश और शुरुआत हम लोग गुजरात से करें। गुजरात में अभी लोग बोलते हैं आप तवा मालूम है आपको, रोटी बनती तवे के ऊपर, बहुत देर तक अगर रोटी एक तरफ पड़ी रहती तवे पे तो नीचे से जल जाती है, ऊपर से कच्ची रह जाती है। तो तवे को पलटना बहुत जरूरी है, रोटी को पलटना है, अभी वो पलटने का टाइम आ गया है। आप लोग तो रोटी को पलटो, और मैं जानता हूं आने वाले समय में जिस प्रकार का मुझे आभास हो रहा है, भारतीय जनता पार्टी सब काम वो करने वाली है जो वो कर सकती है सत्ता बचाने के लिए। आप कल्पना कर सकते हो, मैं इस मंच से ज्यादा नहीं बोलूंगा, लेकिन जो उनके बस में है वो सारे वो काम करेंगे कि किसी भी तरह यहां से सत्ता छिन नहीं जाए। लेकिन जब आंधी तूफान आता है तो छतरी कितनी बड़ी हो वो आदमी को भीगना ही पड़ता है। इसलिए अभी युवाओं की तरफ से, किसानों की तरफ से सब लोग चाह रहे हैं कि यहां पर कांग्रेस को एक बार मौका दें। और नेतृत्व के बारे में लोग सवाल करते हैं, कौन नेता होगा, कौन चेहरा होगा। मैं तो बीजेपी से पूछना चाहता हूं, जब पिछली बार यहां पर वोट पड़ा था तो किसी ने कहा था कि आनंदीबेन मुख्यमंत्री बनेंगी इसलिए उनको वोट डाल दो। अगर उनको बना भी दिया था तो क्या कारण था कि उनको हटा के अभी रूपानी जी को मुख्यमंत्री बना दिया है। तो ये चेहरे की बात करना, कौन हमको लीड करेगा नहीं करेगा, हम तो कांग्रेस पार्टी 130 साल से इस देश में जनता की सेवा कर रही है, हम चुनाव जीते भी हैं, हारे भी हैं। और अगर कोई ये व्यक्ति बोलता है
कि गुजरात में आज जो दिख रहा है, जो भी डेवलपमेंट यहां पर हुआ है वो सिर्फ भाजपा ने कराया है, तो बहुत बड़ा झूठ है। क्योंकि गुजरात को संवारने में, और गुजरात कोई 2-4-10 शहरों का राज्य नहीं है, बहुत बड़ा राज्य है। इस राज्य में जो विकसित हुई है यहां की एक पूरी पीढ़ी, उसमें कांग्रेसजनों का बहुत बड़ा योगदान रहा है। कांग्रेस के नेताओं ने बहुत मेहनत कर त्याग तपस्या कर इस प्रदेश को यहां तक लेकर आए थे। अभी 3.5 साल से केंद्र की सरकार है दिल्ली में। आज भी मैं कभी कभी देखता हूं अखबार में, टेलीविजन में, तो बीजेपी से कोई पूछता है कि महंगाई कम क्यों नहीं हो रही, क्या सारी गलती मनमोहन सिंह जी की है, सारी गलती कांग्रेस की है। वो कैसा भी है, आजकल दिल्ली के आसपास बहुत धुंध है, बहुत प्रदूषण हो रहा है, क्या आप इसको ठीक क्यों नहीं करते हैं, आप सत्ता में 3 साल से हो गए। कहने साहब सब यूपीए की गलती है, जब यूपीए सरकार में थी तब से सारा कबाड़ा हो गया हमारा। तो आज भी बीजेपी को रटी ट्राई बातें हैं कि सारा दोष पिछली सरकार को देना है। तो मैं पूछना चाहता हूं कि आप 4.25 साल से क्या कर रहे हैं? अगर सारा दोष अभी भी आप कांग्रेस की सरकारों को देना चाहते हैं, तो आपने अपने 4.5-5 साल में अब तक क्या किया है? अपने काम गिनाने चाहिए, अपनी उपलब्धियां गिनानी चाहिए, लेकिन भाजपा के पास नारे देने का एक बहुत बड़ा एक अंबार लगा हुआ है। कभी स्टैंड अप इंडिया, डिजिटल इंडिया, गेट अप इंडिया, और कौन सी इंडिया, मेक इन इंडिया, अभी पता नहीं कोई छोड़ा नहीं, 11-12 नारे दे रखे। उनकी असलियत क्या है, जितने दावे वो करते हैं धरातल पर जमीन पर क्या है? क्या किसान की आत्महत्या रुक गई इस देश के अंदर? क्या महंगाई पर नियंत्रण आ गया है? 135 रुपए मिल रही है मूंग की दाल बाजार के अंदर। क्या करप्शन खत्म हो गया है? तो महंगाई की दुहाई देकर, भ्रष्टाचार की बात कर इस सत्ता में आना तो एक बात है, लेकिन आपने बहुत समय हो गया, अगर सरकार को बने 6 महीने साल भर होते तो मैं सवाल नहीं पूछता, लेकिन 4.25 साल केंद्र की सरकार को, 20 साल यहां गुजरात में हो गए, और आप अभी तक कांग्रेस को दोष दे रहे हो, मतलब आपकी नीयत सही नहीं है। आपकी मंशा अगर साफ हो तो आप अपने दम पर, अपने विकास के एजेंडे पर, आपने जो काम किया यहां 20 साल गुजरात में और 4.25 साल दिल्ली में, वो लेखा जोखा जनता के सामने जाओ और बताओ हमने ये काम किया है। अब आप तुलना कर लो कि कांग्रेस ने कितना किया और भाजपा ने कितना किया, उस तुलना की कोई बात नहीं करता। ये तो विपक्ष के नेताओं को, विपक्ष की जो मत है उसको विभाजन करने की रणनीति बना रहे हैं। जो विरोध में नेता या गुट हैं उन पर आरोप लगा रहे हैं, रोज नई नई बातें निकल कर आ रही हैं। तो ध्यान भटकाने के लिए कभी कोई धर्म परिवर्तन की बात करता है, कोई मंदिर की बात करता है, कोई मस्जिद की बात करता है। अभी थोड़े दिन पहले देखा मैंने, ताजमहल के पीछे पड़ गए। अभी ताजमहल से तुम्हारे को क्या लेना देना है? वो जो था बन बना के वो खड़ा हुआ है, दुनिया जानती है, देखती है, अच्छा है, लेकिन वो बीजेपी के नेता पीछे पड़ गए। किसने बनाया, क्यों बनाया, क्या नाम रखा? एक ने बोला इसको तोड़ो मत, नाम बदल दो इसका। तो ये सब ऐसी बातें हैं जिसका रोजगार से कोई लेना देना नहीं है, देश प्रदेश की अर्थव्यवस्था से कोई इसको लाभ मिलने वाला नहीं है। लेकिन आप देखो, एक बड़ी स्ट्रैटेजी है, ये सब ध्यान बटाने के लिए करना चाहते हैं ताकि कोई सवाल ही ना पूछे। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में तेल का दाम पहले $150 था, आज वो $60 हो गया है। हम फिर भी 70 रुपये लीटर दे रहे हैं बाजार में, पेट्रोल डीजल का दाम 70-75 रुपये ही है। तो अगर अंतर्राष्ट्रीय बाजार में 150 का 60 हो गया और हम 80% तेल अपना निर्यात करते हैं, तो वो एडवांटेज जो है, जो पैसा कम हुआ है, उसका मुनाफा आम उपभोक्ता तक क्यों नहीं पहुंच रहा है? आपकी सरकार है प्रदेश में, आप वैट कम क्यों नहीं करते? इन सब सवालों का जवाब बीजेपी देना नहीं चाहती है, इसलिए आए दिन रोज नए नए ऐसे विवादित बयान आते हैं, ध्यान भटकाने वाले मुद्दों पर ज्यादा प्रकाश डाला जाता है, और कुछ हमारे मीडिया के साथी भी ऐसी बातों को उछाल देते हैं ताकि कोई महंगाई, गरीबी, बेरोजगारी, भुखमरी, भ्रष्टाचार की बात ही ना करें, सिर्फ ऐसी बातें करें ताकि दिमाग लोगों का उसमें लगा रहे। मैं कुछ दिन पहले लखनऊ गया था साथियों, तो लखनऊ में सीताराम येचुरी जी जो कम्युनिस्ट नेता हैं, वो और हम एक डिस्कशन में थे लखनऊ में। तो उन्होंने एक बात बोली येचुरी जी ने, जो मैं रिपीट कर रहा हूं। उन्होंने कहा कि वो फिल्म निर्माता थे ना, मनमोहन देसाई मेरे ख्याल का नाम था उनका, उन्होंने बहुत फिल्म बनाई और सारी फिल्म हिट जाती थी उनकी, मेरे ख्याल अमर अकबर, एंथनी वगैरह सारी पिक्चर बनाई उन्होंने। तो किसी ने उनसे पूछा कि देसाई साहब आप ऐसी पिक्चरें बनाते कैसे हो, एक के बाद हिट, एक के बाद हिट, सब लोग देख के फिल्म खुशी रहते हैं। तो उन्होंने, उस निर्माता ने, फिल्म निर्माता ने बोला था कि देखो, जब कोई सिनेमाघर में आता है, बैठता है, पिक्चर चालू होती है, उसके बाद से उसको ऐसा
व्यस्त रखो, सच्चा झूठा हंसी मजाक करा के तीन घंटे तक वो सोच ही नहीं पाए। जब वो सोचेगा तो मेरी पिक्चर फ्लॉप हो जाएगी। तो बिना सोचे बस हंसता रहे, रोता रहे, चिल्लाता रहे, पिक्चर चलती रहती है। तो यही स्ट्रैटेजी बीजेपी अपनाती है कि कोई सोचे, आकलन करे, मूल्यांकन करे, सवाल पूछे, पारदर्शिता की बात करे, ईमानदारी की बात करे, जवाबदेही की बात करे, तो जवाब नहीं है। इधर उधर लात घूंसा डुसुम डुसुम दिखा के हंसा हंसू के लोगों को तीन घंटे राजी कर दो बस। तो ये जुमलेबाजी वाली सरकार को अब यहां से निकालने का टाइम आ गया है। उसमें अग्रणी आप लोग रहेंगे, हम लोग सिर्फ यहां पे आपकी आपका उत्साहवर्धन करने के लिए, आपको सहयोग देने के लिए। मैं जानता हूं मेरे प्रदेश से बहुत सारे लोग यहां पर गुजरात में आए हुए हैं, सूरत में आए हैं, सिर्फ मदद करने के लिए। चुनाव तो आप ही को लड़ना है, लड़वाना है, वोट डलवानी है। हम तो सिर्फ सहयोग कर सकते हैं, थोड़ा आपका मनोबल बढ़ा सकते हैं, आपका सहायता के लिए काम कर सकते हैं, वो सब हम लोग काम कर रहे हैं। और राहुल गांधी जी ने लगातार मेहनत कर गुजरात में आज एक उमंग जगाई है। आज उनके दौरों के बाद एक नई ऊर्जा का संचार हुआ है कार्यकर्ताओं में, मतदाताओं में। हर वर्ग के लोग आज कांग्रेस को एक मौका देना चाहते हैं। इसलिए आपकी सबकी जिम्मेदारी है कि इसको आगे बढ़कर जाएं। महीने भर का समय बचा है, ज्यादा समय हमारे पास है नहीं, लेकिन आप मेहनत करोगे और शिद्दत से और ईमानदारी से अगर पार्टी के उम्मीदवारों की मदद करोगे तो मुझे पूरा विश्वास है कि यहां पर कांग्रेस पार्टी को पुनः जनता का आशीर्वाद मिलेगा, सरकार हमारी बनेगी, आपकी बनेगी, और एक ऐसी सरकार का निर्माण हो जिसमें सबकी भागीदारी हो, संवाद हो, सलाह हो, चर्चा हो, आपकी बातें सुनकर नीति निर्माण हो। ठीक यही बात राहुल गांधी कई बार बोल चुके हैं कि जो भी निर्णय होगा हम थोपेंगे नहीं किसी के ऊपर। जो जनता चाहती है, जिसको आपने बटन दबाकर जिताया है, उसके माध्यम से आप जो बताओगे उसी प्रकार की पॉलिसीज का निर्माण हमारी सरकार करेगी गुजरात में, जब हम लोग यहां पर आपका आशीर्वाद ले लेंगे। तो मैं अपनी बात को यहां समाप्त करता हूं, लेकिन इस संवाद का कार्यक्रम है तो आप लोग भी अपनी बात बोलें, सवाल पूछें, और मैं आपके लिए हाजिर हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। राम राम सर। अभी मैं से बोलता माइक दे दीजिए। यश एक माइक यहां लावजो। हरिओ मैंने यश पास माइक है, बे में एक माइक यहां लावजो। सूरत शहर कांग्रेस महिला प्रमुख ने हमारी विनंती है स्टेज पर स्थान ले। हूँ आमंत्रित करूँ छू चंद्रेश भाई काछड़िया ने, तेओनो सवाल करें। नमस्ते सर। पहले अपना नाम बोलो फिर आप। चंद्रेश काछड़िया। चंद्रेश जी, हाँ सर। सूरत के दो बड़े इंडस्ट्रीज डायमंड और टेक्सटाइल, जब यूपीए सरकार थी तब यूपीए सरकार ने एक्साइज ड्यूटी हटा दी थी दोनों बिजनेस में। अभी 2017 में कांग्रेस की सरकार बनती है तो जीएसटी में क्या बेनिफिट हो सकता है? देखो जीएसटी के बारे में आप सब लोग अच्छी तरह जानते हो, जीएसटी की कल्पना भी कांग्रेस ने करी थी, लेकिन जो आज जीएसटी देश में लागू है वो जीएसटी नहीं है जिसकी हमने एक सोच लेकर आगे बढ़े थे। अभी दुनिया को दिखाने के लिए कि भारत में हम लोग रिफॉर्म कर रहे हैं, इसलिए 6 स्लैब वाला ऐसा जीएसटी थोप दिया गया है जिसमें लगातार बदलाव हो रहा है। ये जो बदलाव आज हो रहा है जनता के दबाव में, विपक्ष के दबाव में, अगर सही सोच के साथ किया जाता तो पहली बार ही हम लोग एक अच्छा जीएसटी लेकर आते, इसका सबको समर्थन मिलता। अभी सूरत में मुझे बता रहे हैं कि नोटबंदी और जीएसटी के बाद कम से कम 25-28 हजार लोग बेरोजगार हुए हैं, और जिन दो इंडस्ट्रीज में लाखों लोग एम्प्लॉयड थे, बहुत आमदनी होती थी, उसमें बहुत मंदी आई है। एक तो आर्थिक मंदी आई है देश के अंदर, उसके ऊपर से नोटबंदी थोप दी है, फिर एक ऐसा जीएसटी लगा दिया जिससे लोग आज पीड़ित हैं, परेशान हैं। हमारी देखो 91 में जब सरकार कांग्रेस की थी केंद्र में, तब पहली बार इस देश के अंदर अर्थव्यवस्था को रिफॉर्म किया गया था। तो जो निवेश हुआ है, जो एक्सपोर्ट हो रहा है, जो डायमंड इंडस्ट्री है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, उसको लगातार बढ़ावा दिया है, और आज वो इतनी प्रसिद्ध है क्योंकि लगातार कांग्रेस पार्टी ने उद्योगों को आगे बढ़ने का मौका दिया। उद्योग फैलेगा, रोजगार होगा, निवेश आएगा। इसलिए मैं और हमारी पार्टी का मत बिल्कुल स्पष्ट है, जो इंडस्ट्री है, खासकर वो इंडस्ट्री जो कैपिटल लेबर इंटेंसिव है, जहां पे लोग अपनी
मेहनत कर कर उस उद्योग को लाभ दे सकते हैं, उन तमाम इंडस्ट्रीज को जो भी इंसेंटिव देना पड़ेगा दोबारा अपने पैर पे खड़ा करने के लिए सूरत शहर के अंदर, सूरत जिले के अंदर कांग्रेस पार्टी पूरा सहयोग करेगी। और इंडस्ट्री वालों को, खासकर जो मध्यम वर्ग वाले इंडस्ट्री के लोग हैं, उनको लगेगा कि ऐसी सरकार बनी है गुजरात के अंदर जो हमारी चिंता करती है, हमारे बच्चों के भविष्य की चिंता करती है। इस तरह आनन फानन में एक्साइज, वैट, जीएसटी, लगातार उद्योगपति अपना काम नहीं कर पा रहे और नौजवानों को रोजगार इसलिए नहीं मिल रहा है। इसलिए सारी पॉलिसीज को हमें बदल के एक सलाह करके जो इंडस्ट्री चाहती है उस प्रकार की रियायत हमारी सरकार देगी गुजरात में जब सरकार हमारी बनेगी। थैंक यू सर। मैं आमंत्रित करता हूं डॉक्टर विशाल सखिया जी से कि आपका सवाल कीजिए। हेलो सर, नमस्कार, माई सेल्फ विशाल सखिया। सर माई फर्स्ट क्वेश्चन इज रिगार्डिंग मेडिकल लाइन। अभी जो गुजरात में प्राइवेटाइजेशन हुआ है हॉस्पिटल लाइन में, ठीक है, कोई भी प्राइवेट हॉस्पिटल में जाओ आप तो सब वहां पे ही करना पड़ता है, कोई भी ब्लड रिपोर्ट हो, सिंपल रिपोर्ट भी वहां पे ही करना होता है, लेकिन मार्केट की वैल्यू के हिसाब से वहां पे कॉस्ट ज्यादा है। और जो भी मेडिसिन यूज कर हो रहा है वहां पे मेडिकल में वो रस्ट मेडिसिन है क्वालिटी के हिसाब से, लेकिन कॉस्ट ज्यादा है, लेकिन पेशेंट को वहां से ही परचेज करना पड़ेगा, वहां से ही परचेज करना पड़ेगा, बाहर कहीं पे भी वो मेडिसिन नहीं मिलेगी। अगर 2017 में कांग्रेस इलेक्शन विन होता है तो 2018 में जो भी वो सरकार बनाएगी तो उसमें कुछ कंट्रोल आ सकता है कि नहीं? बिल्कुल आ सकता है। देखो, जो भी सरकार होती है, सरकार के बहुत से काम होते हैं, लेकिन मेरा मानना है कि कोई इलेक्टेड गवर्नमेंट है उसकी दो सबसे बड़ी प्रायोरिटी होनी चाहिए, एक शिक्षा एजुकेशन और दूसरी स्वास्थ्य हेल्थ। अगर हम अपने नागरिकों को अच्छी क्वालिटी की, सस्ती या फ्री शिक्षा या चिकित्सा नहीं दे रहे हैं तो फिर सरकारों का काम क्या है? सरकार का काम सिर्फ ठेका देना है, माइन एलोकेट करना है या कॉन्ट्रैक्ट देने का तो है नहीं। और ये पीपीपी हमारे राजस्थान में बहुत चलता है, वसुंधरा जी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के नाम पे तमाम चीज़ों को प्राइवेटाइज कर रही हैं। अब अगर हॉस्पिटल्स को या पब्लिक हेल्थ क्लिनिक्स जो सीएससी होते हैं उनको प्राइवेट हाथों में देंगे तो गरीब आदमी अपना उपचार नहीं करा पाएगा। और देश में स्वास्थ्य की जो व्यवस्थाएं हैं उसमें सरकार के अलावा विकल्प नहीं है। अगर हम समझें कि कोई प्राइवेट आदमी या प्राइवेट निजी निवेश करने वाला नुकसान उठाकर भी जनता की सेवा करेगा तो संभव नहीं है, और जब उसको मौका मिलेगा तो वो अपना प्रॉफिट भी कमाएगा। इसलिए हेल्थ और एजुकेशन के अंदर मैं मानता हूं कि कांग्रेस पार्टी का कभी कोई कॉम्प्रोमाइज होने वाला नहीं है। हमारी जहां जहां सरकारें बनी हैं, चाहे वो आंध्र प्रदेश हो, चाहे राजस्थान हो, चाहे बाकी राज्य हो, कांग्रेस की सरकार बनती है तो हेल्थ केयर और एजुकेशन, इन दोनों पर हमारा पूरा फोकस रहेगा। और जो शोषण हो रहा है गरीब आदमी का, महंगे दरों पर दवाई मिल रही है, उसको हम तुरंत समाप्त करेंगे। और गुजरात के लोगों को लगेगा, कम से कम जो बहुत अमीर नहीं है उन लोगों को लगना चाहिए कि हम लोग, हमारी सरकार, हमारे प्रदेश की सरकार हमारी हेल्थ की चिंता करती है और हम लोगों को सस्ती या मुफ्त दवा दारू या व्यवस्था करेगी। इसमें हम लोग कोई कसर छोड़ने वाले नहीं है, एजुकेशन हेल्थ दोनों के अंदर। मैं आमंत्रित करता हूं मोनिका काथरोटिया से कि आपका सवाल करें। यस भाई, नमस्ते सर, मेरा नाम मोनिका काथरोटिया है। मैं आपको एजुकेशन विषय कुछ कहना चाहूंगी कि पढ़ाई आजकल बहुत, पढ़ाई की फी बहुत ज्यादा हो गई है जिसके लिए पेरेंट्स अपने बच्चे को पढ़ा नहीं पाती है। अब स्कूल में देख लीजिए या फिर कॉलेज में देख लीजिए, सभी बच्चे अपने पेरेंट्स से पढ़ना चाहते हैं फिर भी पेरेंट्स पढ़ा नहीं सकते, तो इसके लिए आप, अगर आपकी सरकार आ जाती है। मेरे पास तो कुछ आंकड़े आए, मुझे बताया किसी ने कि गुजरात के अंदर एजुकेशन को लगभग पूरी तरह प्राइवेटाइज किया है। जो नए कॉलेज यूनिवर्सिटीज खोले हैं उसमें 86% प्राइवेट है, और एजुकेशन मुनाफा कमाने का एक केंद्र नहीं हो सकता है। इसलिए हमारी तो बड़ा क्लियर मानना है, और मैं व्यक्तिगत मानता हूं इस बात को, कि एजुकेशन के अंदर जो प्रॉफिट कमाने के लिए लोग आएंगे वो कभी समाज का भला नहीं करेंगे। और आजकल बिना एजुकेशन के कोई समाज आगे नहीं बढ़ सकता है, इसलिए गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट स्कूल्स को, प्राइमरी स्कूल्स को बहुत मजबूत करना पड़ेगा और अच्छी क्वालिटी एजुकेशन देनी पड़ेगी। और ये पहली जिम्मेदारी सरकार की है। मैंने कहा ना, सरकार के पास बहुत से काम होते हैं, लॉ एंड ऑर्डर भी है, बाकी चीज भी है, लेकिन एजुकेशन और हेल्थ ये दो फंडामेंटल ड्यूटीज हैं गवर्नमेंट किसी भी सरकार की, उसको निभाना चाहिए। अगर यहां पर जो हाल एजुकेशन का है इसको बहुत बेहतर करने के लिए मैं समझता हूं कांग्रेस सक्षम है, आप लोग मौका देंगे तो गुजरात के अंदर हम लोग उस पॉलिसी को लागू करेंगे। मैं आमंत्रित करता हूं सीए अरविंद सोनी जी को। मायसेल्फ सीए अरविंद सोनी। सर, आपका विचार जानकर हमें बहुत प्रसन्नता हुई।
मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं सर कि क्या गवर्नमेंट शासन करने के लिए ही आती है? तो अभी जैसे आप जो 20वीं सदी में हमारी पॉलिसी चल रही है और आज हम 21वीं सदी के भी 17 साल चला चुके हैं, तो अभी भी वही अपीजमेंट, किसी ने आरक्षण मांगा तो हम कहते आरक्षण दे देंगे, किसी ने कुछ ये मांगा तो हम कहते वो दे देंगे। तो क्या रेवड़ी बांटना ही सरकार का काम है? शासन तो अंग्रेज के जमाने में भी चलता था, तो आज की इस पीढ़ी के इस युग की आवाज अलग है, उनकी अपेक्षाएं अलग है। और एक दूसरे से सवाल से संबंध मैं रखना चाहूंगा कि मैं ऐसे प्लेटफॉर्म की हम कल्पना कर सकते हैं जहां हमें यह विचार ही नहीं करना पड़े कि यह कांग्रेस की मीटिंग है, मैं जाऊं या नहीं जाऊं, या मैं आ सकता हूं या नहीं आ सकता हूं, यह इलेक्शन की मीटिंग है। तो मेरा संबंध इससे है, इसके बारे में क्या ख्याल है? जो दूसरा सवाल आपका है ना, वो बहुत लंबे समय तक संभव नहीं है, क्योंकि लोकतंत्र में अलग अलग पार्टी अपनी बात रखती है। और मैं तो हर मन से इस बात को बोलता हूं कि अलग पार्टी होना, अलग विचारधारा होना कोई गलत नहीं है। अगर हमारी आइडियोलॉजी सबकी सेम है, हम सब एक ही बात रखेंगे, तो फिर अलग अलग पार्टी क्यों बनानी है? लेकिन व्यक्ति से बड़ा संगठन होता है, लेकिन संगठन पार्टी से बड़ा देश होता है। जब तक हमें यह मालूम है कि हम लोग आपस में चर्चा, संवाद, डिबेट कर रहे हैं कि कौन बेटर पॉलिसी बना सकता है, लेकिन अल्टीमेटली ये देश और राज्य पार्टियों से बड़ा है, ये एक बेसिक थिंकिंग इंसान के अंदर होनी चाहिए। पॉलिटिकल ओपोनेंट्स एक दूसरे के दुश्मन बन जाएं, वो एक स्वस्थ परंपरा नहीं है। दुश्मनी की कोई जगह राजनीति में नहीं है। प्रतिस्पर्धा हो, कंपटीशन हो, कौन बेहतर सेवा कर सकता है, किसकी पॉलिसीज बेहतर हैं, कौन ज्यादा मेहनत करेगा, कौन ज्यादा लोकप्रिय है, ये प्रतिस्पर्धा तो जरूरी है। लेकिन मैं सत्ता में आ जाऊं तो तुमको जेल में डाल दूंगा, मैं फर्जी केस कर दूंगा, मैं दुश्मनी निकाल दूंगा, इस प्रकार की जो सोच है वो नौजवानों के लिए बहुत गलत उदाहरण देती है। और लोकतंत्र में, डेमोक्रेसी में एक दूसरे के साथ दुश्मनी का व्यवहार रखना अल्टीमेटली हानि किसकी होगी? समाज की और देश की होती है। देखो, नेता और इंसान, कोई इंसान नेता भी हो तो 100 साल से फालतू जिएगा नहीं, सबको जाना एक दिन। लेकिन हम क्या उदाहरण छोड़कर जा रहे हैं? जब हम पावर में हैं, हम अपने कलम से, अपने काम से क्या एक उदाहरण, एग्जाम्पल छोड़ के जाएंगे? वो बहुत लंबे समय तक रहता है। जो आया है उसे जाना है। और इंसान किस कोख से पैदा होगा हमारे हाथ में नहीं है। आप हिंदू बनेंगे, मुसलमान बनेंगे, आप पटेल, पाटीदार, मीना, जाट, ब्राह्मण, वैश्य, ये हमारे हाथ में नहीं है, ये ऊपर वाला डिसाइड करता है। लेकिन जब इंसान पैदा होता है, होश संभालता है, तब उसकी सोच क्या है, वो बोलता क्या है, वो बिहेव कैसे करता है, वो काम क्या करता है, ये तो हमारे ऊपर डिपेंड करता है ना। ये तो हम दोष नहीं दे सकते ऊपर वाले को। इसलिए आपने आरक्षण की बात करी थी, हमारे संविधान में आर्टिकल 343 में साफ लिखा हुआ है, एजुकेशनली एंड सोशली बैकवर्ड क्लासेस ऑफ पीपल विल बी गिवन रिजर्वेशन। अब इस संविधान में लिखा है, और आप और हम खुशनसीब हैं कि इस हॉल में बैठे हैं, अच्छी अच्छी बातें कर सकते हैं। आप तो सीए हो, मुझसे ज्यादा पढ़े लिखे हो, लेकिन ऐसे बहुत से लोग हैं, लाखों करोड़ों, जो वंचित हैं, जिनको क ख भी नहीं आता लिखना। उन लोगों की जिम्मेदारी किसके ऊपर है? ये देश, ये सूरत, ये गुजरात विकसित हो जाए और 50 करोड़ लोग पीछे रह जाएं, ये संभव नहीं है। हम सब एक ही परिवार, एक ही देश के लोग हैं। इसलिए आरक्षण इसलिए दिया गया था। एक बार दोबारा बताता हूं आपको सोनी साहब, रिजर्वेशन इज नॉट अ पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम। आरक्षण गरीबी हटाने का एक कार्यक्रम नहीं है। आरक्षण उन लोगों के लिए दिया जाता है जो सामाजिक तौर पर या शैक्षिक तौर पर पिछड़े हुए थे, उनको बराबरी की लाइन में लाने के लिए। और संविधान के दायरे में हर व्यक्ति को अधिकार है अपनी मांग रखने का। मांग रखें, अगर कानूनी उचित होगा उसको जगह मिलेगी। हम सबके पास एक वोट है, हम सब एक नागरिक, एक समान है, इसलिए पक्षपात नहीं होना चाहिए। लेकिन भारतीय जनता पार्टी कई बार ऐसी बातें करती है, मैं आरोप नहीं लगा रहा हूं, लेकिन मैंने अपनी आंखों से देखा है। हमारे राजस्थान के अंदर जो आया उसको हां बोल दिया, आरक्षण चाहिए ठीक है, तुम्हें चाहिए तुम्हें नहीं मांगना, तुम्हें मांगो, तुम मांगे तुमको भी दे दिया। ऐसे करते करते ऐसा माहौल बना दिया हमारे राजस्थान के अंदर कि मैं, फिर गोलियां चली जब पिछली बार वसुंधरा जी मुख्यमंत्री थी, वहां कर्फ्यू लगा, खून खराबा हुआ, वो एक सही कदम नहीं है। इसलिए आरक्षण रिक्वायर्ड है क्योंकि संविधान के अंदर है। अगर तुम संविधान को बदल दें तो अलग बात है, लेकिन जब तक संविधान में कुछ चीज लिखी है और हम सब उस कानून और उस संविधान का पालन करते हैं, और न्यायपालिका है, कोर्ट है, जजेस हैं, वो देखते हैं क्या लीगल है क्या इलीगल है, तो उस दायरे में रहकर अगर ज्यादा लोगों को मदद मिल सकती है तो उसमें किसी को आपत्ति नहीं है। लेकिन मदद उनको मिलनी चाहिए जो वंचित हो, जिनके पास
पढ़ाई लिखाई का साधन नहीं है, जो अपने पैरों पर खड़े नहीं हो सकते हैं, हर उस नागरिक की मदद करने का हमारा मन भी करेगा, इसलिए इसको पॉलिटिसाइज नहीं करना चाहिए। लेकिन पिछले 5 साल में आप देखो जो आंदोलन गुजरात में हुए, ये हिंसक क्यों हुए? अगर 2 साल पहले 3 साल पहले सरकार बैठ के सब लोगों से बात करती, उनकी बात मानती या सुनती, आधा पौना तिहाई चौथाई जो भी बात थी, अगर उस संवाद से समस्या का समाधान निकलता तो आज ये हालत पैदा नहीं होते। लेकिन आप गोलियां चला दो, लाठीचार्ज कर दो, लोगों को मार दो, तो उनकी भावनाओं को कुचलकर कोई भी सरकार शांति से नहीं रह सकती है। इसलिए हमें लगता है कि एक समय ऐसा आना भी चाहिए जहां सब मिलकर रहें, शांति से रहें, लेकिन पहल कौन करेगा? शुरुआत करनी पड़ेगी उन लोगों को जिनके पास बड़े पदों की जिम्मेदारी है। वो अगर विनम्रता से, सच्चे भाव से काम करेंगे तो सब लोग बैठकर समस्या का समाधान कर सकते हैं। मैं आमंत्रित करता हूं मिस्टर प्रज्ञेश चौधरी को। प्रज्ञेश चौधरी, हेलो सर, वेलकम टू सूरत। हेलो, मैं आपसे सर एक ही बात करना चाहता हूं, मैं कांग्रेस का पुराना कार्यकर्ता हूं। तो हम पिछले साल जो सेनेट कापड़ का उद्योग है यहाँ पे, तो सेनेट नाबूद किया था, इस तरह हम सूरत में भी कुछ नाबूद वादा कर सकते हैं कि कुछ 5% टैक्स लगाया हमारा ये वेट में, वो हम नाबूद कर सकते हैं, ये मैन्युफैक्चर में आ सकता है सर? दोबारा बोले, समझ नहीं आया। हेलो, माइक डोर थोड़ी दूर। हेलो, यहाँ पे कापड़ का उद्योग है, जिस तरह हमारी कांग्रेस ने सेनेट नाबूद किया था, सेनेट जो टैक्स लगाया था, सेनेट का टैक्स लगाया था, सैनवेट, हाँ सैनवेट का टैक्स लगाया था, ये बार भी ये 5% टैक्स लगाया है वो लोग तो जीएसटी का, ये नाबूद कर सकता है ऐसा प्रॉमिस कर सकते हो कांग्रेस? आपने एंड में क्या बोला समझ नहीं आया मेरे को। प्रॉमिस कर सकते हो आप नाबूद करेंगे, ऐसे खत्म करेंगे ऐसा? 5% टैक्स लगाया जो जीएसटी में, जीएसटी को। अच्छा, ऐसा है, जीएसटी में हमारी सरकार जब थी तो हमने चर्चा किया था, मैक्सिमम स्लैब 18% का रखा था, ये 28% का आविष्कार बीजेपी ने किया था, और अभी गुजरात के चुनाव आ गए तो सबको निकाल के वापस 18 में डाल दिया है, और जितना कम टैक्स होगा उतना ज्यादा कंप्लायंस होगा। मैं अभी स्थिति में नहीं, क्योंकि ये जीएसटी का जो कानून है पूरे देश का कानून है, लेकिन स्टेट स्पेसिफिक बात करना मैं समझता हूँ ठीक नहीं है, लेकिन हम इस पक्ष में है कि जीएसटी की दरें कम हो ताकि ज्यादा लोगों को असुविधा ना हो, इस बात के हम पक्षधार हैं। थैंक यू। मैं आमंत्रित करता हूँ मिस प्रियंका वाटलिया को। हेलो सर, माय नेम इज प्रियंका। गृह उद्योग में जो हमारी महिलाएं काम कर रही है उस पर सरकार ने जीएसटी लगाई, तो आपकी सरकार उस पर क्या काम करेगी और आगे महिलाओं के लिए कौन कौन सी योजनाएं है? देखिए, जो ज्यादातर लोगों को बेरोजगारी हुई है उसमें फीमेल अनएम्प्लॉयमेंट गुजरात में बढ़ा है, और जीएसटी के बाद जैसा आपने कहा और इजाफा हुआ है, लेकिन महिलाओं की भागीदारी, महिलाओं को उचित जो पैसा मिलना चाहिए काम का वो भी हो नहीं रहा है। और आपने जिक्र नहीं किया, लेकिन मैं जानता हूँ गुजरात के अंदर भी जो हमारी आंगनवाड़ी महिलाएं हैं या जो आशा बहनें हैं काम करती हैं, उनको भी स्थायी नौकरी नहीं मिली है और उनका भी पैसा जो है मिनिमम वेज से भी कम है। तो हम लोग तो महिला सशक्तिकरण सिर्फ कागज के लिए नहीं, जितना ज्यादा होगा हम लोग आर्थिक मदद, सामाजिक मदद और हेल्थ, महिलाओं के लिए हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें अगर हम लोग पॉलिसीज बनाएंगे तो महिलाओं का अपने आप आर्थिक बोझ कम हो जाएगा। इसलिए महिला सशक्तिकरण के लिए, फीमेल एम्प्लॉयमेंट के लिए जितना ज्यादा पॉजिटिव स्टेप्स होंगे हमारी पार्टी उठाएगी सरकार बनने के बाद। मैं आमंत्रित करता हूं केतन चावड़ा जी से। नमस्कार सचिन जी, मेरा नाम केतन चावड़ा है, मैं पूरे भारत में सब्जी और फ्रूट का बिजनेस करता हूं, यानी कि व्यापार करता हूं। तो जब हिंदुस्तान के किसान खेती में से सब्जी या फ्रूट कोई भी चीज पैदा करके मंडी में लाता है तो उनको मंडी में आके पूरा दाम नहीं मिलता है, मंडी की कभी कभी आमदनी भी बढ़ जाती है, कभी कभी आमदनी कम भी होती है। तो फिर किसान का जो अभी जोधपुर से सूरत में, सूरत की मंडी में जोधपुर से गाजर आ रहे हैं, गाजर के दाम जोधपुर की मंडी से सूरत की मंडी में कम है, तो किसान को ये नुकसान हो रहा है। उसकी जिम्मेदार सिर्फ व्यापारी लोग रहते हैं, मैं भी एक व्यापारी हूँ,
लेकिन जो व्यापारी सही दाम बोल के किसान का माल इधर मंगवा लेते हैं उनको बहुत से कम माल भी मिलता है। और जो गाजर की बोरी आती है उसका करीब रेट 60 किलो से 65 किलो तक का रहता है, तो व्यापारी को बिल मिलता है, किसान को बिल मिलता है सिर्फ 55 किलो या 58 किलो का मिलता है। 60 से 65 किलो की जो बोरी आती है उनका उसको वजन कम मिल जाता है, यानी कि यहाँ का व्यापारी उसको वजन खा जाते हैं मतलब में। और फिर जो फ्रूट की मंडी की बात आती है तो फ्रूट की मैं कश्मीर से सेब का भी बिजनेस करता हूँ और शिमला से भी हिमाचल से भी सेब का बिजनेस करता हूँ, तो वहाँ के जो सेब का बाजार है कार्टून के 20 किलो के कार्टून के गरीब बाजार रहता है 2000 रुपया, तो यहाँ आता है तो जो किसान यहाँ सूरत की मंडी में बेचता है तो कहीं इधर की मंडी में बेचता है और उसको जो दाम बोल के व्यापारी मंगाते हैं। तो आपका सवाल समझ गया, आप जो कहना चाह रहे हो नहीं वही कह रहा है कि यहाँ पे नुकसान क्यों हो रहा है आपको। देखो ये बात सिर्फ फल और सब्जी की नहीं है, आप जो अनाज पैदा होता है या जो किसान जमीन से फल फूल सब्जी अनाज दाल जो भी पैदा होता है, आलू हो टमाटर हो गाजर सब्जी जो भी हो, जो किसान को पैसा मिलता है वो मिलता है, टमाटर का मिलता है उसको 5 रुपए किलो, और बाजार में टमाटर कितने रुपए किलो मिलता है, 50-60 से लेकर 80-80 तक पहुंचता है। तो दो तरह की दिक्कत है, एक तो जो जमाखोरी करते हैं और कालाबाजारी करते हैं वो उनको व्यापारी नहीं बोलता हूं मैं, वो लोग चोरी करते हैं। व्यापार आप करते होंगे, अच्छा व्यापार करते हो, लेकिन जो लोग कालाबाजारी करते हैं जमाखोरी करते हैं वो व्यापारी नहीं है, वो दलाली और चोरी करते हैं। उनको पकड़ने का जो ताकत है वो स्टेट गवर्नमेंट्स का है। कालाबाजारी पे छापा मारना होर्डिंग करने वाले को पकड़ने की जिम्मेदारी जो कानून है वो स्टेट गवर्नमेंट्स की है, केंद्र सरकार की नहीं है। एक तो वो दिक्कत आती है, दूसरा जो हमारा किसान पैदावार करता है डायरेक्ट सेलिंग नहीं कर पाते हैं, वो 1-2-3-4 लोगों के बीच से निकलकर वो माल पहुंचता है, उससे उपभोक्ता भी परेशान रहता है और पैदा करने वाला परेशान रहता है। और ये बड़ा एक मुद्दा, हालांकि ये मुद्दा सिर्फ गुजरात तक सीमित नहीं है, पूरे देश में दिक्कत है, तो इसका समाधान निकालना पड़ेगा। और इसके लिए मैं समझता हूं इसमें राजनीति नहीं होनी चाहिए, इसमें कोई एक मिनट इसमें बीजेपी कांग्रेस की बात नहीं है, लेकिन जो पैदावार करता है अगर आप किसी से पूछो कि ये टमाटर 50 रुपए किलो खरीद लो और जो किसान है उसको 48 रुपए मिल रहा है, तो कोई भी गृहिणी या बहन है मैं भी मेरे को बुरा नहीं लगेगा, मैं 5 रुपए फालतू देने को तैयार हूं कि ये गरीब को पैसा जेब में जा रहा है। दुख तब होता है कि किसान को तो 4 रुपए मिल रहा है और 40 रुपए बीच में लोग खा रहे हैं। और तो इसीलिए कह रहा हूं इसका समाधान ढूंढने के लिए बहुत बैठ के गैर पॉलिटिकल तरीके से, क्योंकि इस मुद्दे पर मुझे नहीं लगता कि हमें एक दूसरे पर आरोप लगाना पड़ेगा, लेकिन अगर सोच है, कई स्टेट्स ने किया भी है, कई स्टेट्स ने इसको बहुत मजबूती से लागू किया, मैं इस पक्ष में हूं कि किसान को उचित मुआवजा मिले उसकी फसल का, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने तो ये लिखित वादा किया हुआ है कि किसान को जो लागत होगी खाद बीज तेल पानी जितनी लागत होगी उसका 1.5 गुना उसका समर्थन मूल्य रखा जाएगा। आज तक उन्होंने वो तो समर्थन मूल्य बढ़ाया नहीं है, जब यूपी की सरकार थी तो मूंगफली पे जो समर्थन मूल्य बढ़ा था 10 साल में 80% बढ़ाया था, पिछले 5 साल लगभग हो रहे हैं केंद्र में बीजेपी की सरकार है सिर्फ 11% समर्थन मूल्य बढ़ा है। समर्थन मूल्य बढ़ाने की जो इच्छा शक्ति होनी चाहिए वो बीजेपी के पास है नहीं, क्योंकि किसानों की बात करने वाला दिल्ली सरकार में कोई है नहीं। थैंक यू। सवाल जितलो नानो हसे परंतु जवाब विस्तारपूर्वक मळवानो छे, એટલે सवाल ने बहुत टूंकाण में रखो, जवाब बहुज मोटा प्रमाण में मळवानो छे। ओके धीरूभाई। हेलो नमस्कार सर, मेरा नाम धीरूभाई है। मैं दिव्यांग के बारे में एक बात करना चाहता हूं कि आज से 10-15 साल पहले जो दिव्यांग था शिक्षित बेकार उसको 10 फुट की कहीं ना कहीं जगह मिलती थी कॉरपोरेशन के पास, आज वो नहीं है, लाखों एप्लीकेशन पड़ी हुई है लेकिन कोई जवाब नहीं मिल रहा है। इसमें अगर सरकार जो वर्तमान सरकार ने नहीं किया है तो मैं इतना कह सकता हूं कि हम लोग जब सरकार बनाएंगे तो इस मुद्दे को गंभीरता से लेंगे और आपकी समस्या का समाधान करेंगे। मिस्टर जैस्मिन मर्चेंट। सर मेरा नाम जैस्मिन मर्चेंट है और मैं अनुसूचित जाति से आता हूं। सर हमारे यहाँ पे प्रश्न ये है कि हमारे यहाँ जो युवा वर्ग है सर वो पढ़ लिख के जब
सेल्फ फाइनेंस कॉलेज के अंदर पढ़ना पड़ता है, प्राइवेट स्कूल के अंदर पढ़ना पड़ता है। यहाँ के शिक्षण की व्यवस्था आम लोगों के लिए बराबर नहीं है, आप जैसे जानते हैं। लेकिन जब वो पढ़ाई करके आते हैं बाहर तो उनके लिए नौकरी का अवसर नहीं है, और जहां जहां पर हमारे युवाओं को नौकरी मिलनी चाहिए सरकारी क्षेत्र के अंदर, वहां पर कॉन्ट्रैक्ट प्रथा से वहां पे हमारा हक हमको मिल नहीं रहा है। और वो बोलते हैं कि आरक्षण के वजह से इन दलितों को नौकरी मिलती है, लेकिन वहां पर तो सर निजी क्षेत्र के लोग कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से देते हैं। हमारे यहाँ जब कांग्रेस की सरकार के समय पे जिन बुजुर्गों को सरकारी नौकरी मिली थी उनका पेंशन 22-23 हजार रुपये आ रहा है, और जो युवा यहाँ पे 8-10 घंटा 12 घंटा काम करता है उनको सरकार 7 हजार रुपया वेतन देती है। तो सर इस मामले में आप ठोस कदम उठाइएगा और इनपे गंभीरतापूर्वक सोच कर विचार करके उनके अंदर। बिल्कुल ठीक है रमचंद भाई, ये जो कॉन्ट्रैक्ट वाली सिचुएशन है, मुझे इसके बारे में राजकोट में भी सवाल पूछा था लोगों ने, और मैं समझता हूँ कि सहानुभूतिपूर्वक जितना हो सकेगा हमारी सरकार बनेगी तो इस जो डिफरेंस है उसको कम करने का काम हम करेंगे। और ये सरकार अगर बोलती है कि आरक्षण की वजह से या किसी और वजह से हो रहा है, ऐसा नहीं है। सरकार के पास लाखों करोड़ रुपए है बाकी काम करने के लिए, अगर वो चाहे तो आप जैसे लोग, हम जैसे लोगों की मदद कर सकती है। सरकार बनेगी तो हम लोग तो करेंगे, कांग्रेस की सरकार। मैं आमंत्रित करता हूं प्रीतिबेन पटेल को। बोला नहीं मैंने। मैं आमंत्रित करता हूं अश्विन भाई भुलाणी। हेलो, नमस्ते सर, मारू नाम अश्विन भाई भुलाणी से। सर अत्यारे आपणे अहींया युवा संवाद कार्यक्रम छे, ए कार्यक्रमनी अंदर तमे आव्या ए बदल खूब खूब आभार। तमे पण युवा छो अमारी घोड़े, तो तमे युवा कार्यकरो विशे एवुं कंईक प्रोत्साहन आपो कि जेथी करीने आ चूंटणीने आपणे एक लक्ष्य सुधी ज्यां पहोंचाड़वुं छे त्यां इलेक्शनमां पूरी जवाबदारीथी बधा उम्मीदवारोने सारी रीतना जीताड़ी शकीए एवुं कंईक लक्ष्य अमने बताओ कार्यकर्ताओने। ई ज अमने तमारी पाहे अपेक्षा छे। आपका अपना वोट, अपने दोस्तों का वोट, पूरे इलाके का वोट, सब हाथ के पंजे बटन दबा दो जोर से, इतना ही करना है, बाकी सरकार बन जाएगी। अब नहीं, लास्ट क्वेश्चन। सर को दूसरी जगह जाना है, इसलिए मैं दिनेश भाई डांगलियासी से निवेदन करूंगा वो अपना सवाल करें। गुड आफ्टरनून सर, माय सेल्फ दिनेश दागलिया। सर मैं जीडीपी के बारे में मेरा क्वेश्चन है सर, अभी बारे में जीडीपी इंडिया का जो जीडीपी है, जब नोटबंदी हुआ था तब करीबन 7.5% था, अभी 6.3 के आसपास है। तो उस हिसाब से जो इंडिया के अंदर जो रेवेन्यू आता है, आईटी सेक्टर, कस्टम, एक्साइज, सब जगह से जो रेवेन्यू आता है, वो टोटल बिल का अभी 121 लाख करोड़ रुपया टोटली रेवेन्यू होता है। उसमें से कुछ डिफेंस में चला जाता है, कुछ सरकारी योजनाओं में, और कुछ जो रेवेन्यू है वो सरकारी कर्मचारियों में चला जाता है। तो सर मोदी जी ने एक बात बताई थी 15 लाख हर आदमी को देने की, तो उस हिसाब से अगर देश की आबादी जो है 130 करोड़ है, अगर एक आदमी को 15 लाख रुपया दिया जाता है तो 1950 लाख करोड़ रुपया जो होता है, क्या यह पॉसिबल है सर? मेरा ऐसा है, क्या नाम है आपका? दिनेश दागलिया। भाई साहब ये अगर पॉसिबल होता तो अब तक हमारे खातों में पैसा पहुंच जाता। वो उसके बाद वो क्लैरिफाई किया ना, मेरे ख्याल रमेश शाह जी ने बोला कि ये सब जुमला था, वो अभी आप लोग उसको भूल जाओ, लेकिन ऐसा है हम भूलने देंगे नहीं, हम बार बार पूछते रहेंगे। क्योंकि आप जानते हो हम भी कांग्रेस पार्टी के, अगर हम बोलते हम 15 नहीं 25 लाख देंगे, हो सकता लोग वोट हमको दे देते। लेकिन इस तरह लोगों का बेवकूफ नहीं बनाना है, ये पैसा देने वाली बात बिल्कुल गलत है। लेकिन बीजेपी ने झूठ बोलकर सत्ता में आए हैं, जवाबदेही उनकी है। लेकिन आप सब लोग यहां पर आए, मैं आपका धन्यवाद देना चाहता हूं। अब आप मुस्तैदी से तैयारी करो और कांग्रेस पार्टी को जिताओ गुजरात के अंदर। बहुत बहुत धन्यवाद। राम राम साहब। आभार विधि माटे पप्पन भाई ने विनती करी। पप्पन भाई, भाई आपने राष्ट्रगीत पछी बधा निकळवानुं, प्लीज जरा नेशनल एंथम हमणां आवशे, 2 मिनिट राह जोजो। आभार विधि माटे पप्पन भाई ने विनती करीश। युवा संवाद कार्यक्रम नी अंदर राजस्थान ना प्रेसिडेंट सचिन पायलट जी, माजी केन्द्र मंत्री तुषार चौधरी जी, शहर प्रेसिडेंट हसुंगभाई देसाई, प्रदेश ना उपप्रमुख महेन्द्र सिंह सूरतिया, समंत मंच और
આપ સૌ યુવાનો યુથ કોંગ્રેસ એનએસયુએના મોટી સંખ્યામાં